बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 11 अप्रैल पाकिस्तान में हफ्ते की शाम। आसिम मुनीर्स डिफेक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 133। काफ़ी सारी अहम खबरें हैं। एक तरफ तो इस्लामाबाद में ईरानी वफ्द और अमरीकी वफ्द के दरमियान बिल मुशाफा मुज़ाकरात शुरू हो गए। मीने की टेबल पर आमने सामने बैठकर ये मुज़ाकरात शुरू कर दिए गए। दूसरी तरफ एन उस वक्त आबनाए हरमज़ में से ये खबर आई कि अमेरिका ने अपने डिस्ट्रॉयर मतलब कि अपने नेवल जहाज़ जो हैं वो उतार दिए हैं आबनाए हरमज़ के अंदर। क्या हमला हो रहा है, क्या कुछ हो रहा है, इस पर तफसील से बात करेंगे क्योंकि ईरान की तरफ से भी स्टेटमेंट्स आई हैं अब और दूसरी तरफ अमेरिका से भी आई हैं। फिर जो फंड्स मुंजमद किए हुए हैं उसके ऊपर भी मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं और इस्लामाबाद से जो भी पूरे का पूरा अहवाल है वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे भी बड़ी जो मेगा स्टोरी इस वक्त डेवलप हुई है वो सऊदी अरब ने ऐलान किया है पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में। जी हाँ, पाकिस्तान में किसी को कानों कान खबर ना हुई कि पाकिस्तान की एयरफोर्स और पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो अब सऊदी अरब के अंदर तैनात कर दी गई है। आज सऊदी अरब से ऑफिशियल ये स्टेटमेंट जारी हुई। उसके बाद रॉयटर्स और तमाम बड़ी न्यूज़ एजेंसीज और न्यूज़ आउटलेट्स ने यह खबर ब्रेक की और सऊदी जो ऑफिशियल स्टेटमेंट है उनकी गवर्नमेंट की तरफ से उसने बताया कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है एयरफोर्स समेत और पाकिस्तान के फ़ौजी दस्ते मतलब उसमें हर तरह की फ़ौज है हमारी, वो सऊदी अरब के अंदर तैनात कर दी गई। कल ही सऊदी फाइनेंस मिनिस्टर जो हैं वो इस्लामाबाद में थे। मुज़ाकरात से एक दिन पहले उनकी मुलाकात हुई आसिम मुनीर साहब से और शहबाज शरीफ से। पूरी कौम को नहीं बताया गया कि वो क्यों तशरीफ़ लाए थे और इस सारे मामले के अंदर क्या बातचीत हुई। आज उस बारे में भी बातचीत बाहर आ रही है और अब ये बताया जा रहा है कि सऊदी अरब जो है उसने पाकिस्तान को कहा है कि फ़िक्र निश्ता, आपके तमाम जो माली मामलात हैं उनको हम देखेंगे। हाल ही में आपको पता है कि पाकिस्तान ने 3.2 या शायद 3.5 बिलियन डॉलर्स यूएई को वापस करने का फैसला किया है या यूएई ने पाकिस्तान से वापस मांग लिए हैं। अब तो इसमें एक तीसरी जिहत भी शामिल हो गई है कि शायद पाकिस्तान क्योंकि सऊदी अरब के अंदर अपनी फोर्सेस डिप्लॉय करने जा रहा है तो इस वक्त जो यूएई और सऊदी अरब के दरमियान नरम और गर्म रिलेशनशिप है उस अगर तनाज़र में देखें तो हो सकता है कि ये भी एक वजह हो, ये भी एक जिहत हो। अब पूरी दुनिया थोड़ी सी कंफ्यूज हो गई है क्योंकि कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस होती है, उसके अंदर डिस्कशन होती है कि अगर सऊदी अरब पर हमला हुआ मतलब कि अगर अमेरिका ने फुल फ्लज हमला कर दिया ईरान पर और ईरान ने रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स जो हैं वो सऊदी अरब पर कर दी तो फिर पाकिस्तान को इस जंग के अंदर कूदना पड़ेगा। ये डिस्कशन होती है। अगले दिन पर हमने आपको पूरी टाइम के साथ उस दिन की दास्तान बताई थी कि कैसे पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर मैराथन ट्रांसमिशंस करवाई जाती हैं, टिकर्स दिए जाते हैं ईरान मुखालफ, ईरान के सफ़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल करवाई जाती है और उसके साथ ही साथ जो ईरानी या प्रो ईरानी जो तजिया निगार हैं उनको टेलीविज़न से हटवा दिया जाता है। लेकिन खैर शाम में अचानक अहकामात आते हैं कि ये ड्राफ्ट है, आप अब ट्वीट कर दें, हम सुलह करने के लिए तैयार है ज़ाहिर है वाशिंगटन से। तो वो ट्वीट कर दी जाती है। खैर उस पर वो नालायकी हो जाती है, ऊपर जो ड्राफ्ट लिखा हुआ उससे पूरी दुनिया पकड़ लेती है कि ये सब कुछ क्या हुआ है। उसके बाद न्यूयॉर्क टाइम्स भी उस पर स्टोरी करता है। सारी दुनिया के अंदर वो जो एक भांडा है वो फूट जाता है। लेकिन ये पता चल जाता है अगर आप उस दिन के तमाम जो अहवाल है उसको जोड़ें कि इनको कुछ पता नहीं था कि अमेरिका मुज़ाकरात करना चाहता है। अचानक उन्होंने अहकामात दिए और इन्होंने ट्वीट कर दिया क्योंकि अमेरिका को इन मुज़ाकरात की ज़रूरत है और वो हम आपको उसकी डिफरेंट जहतें बता चुके हैं। उसकी जितनी भी इकोनॉमिक साइड है, अमेरिका के अंदर के मामलात हैं, वो सब कुछ आपके सामने रख चुके हैं कि क्यों अमेरिका को बहुत शदीद मुज़ाकरात की ज़रूरत है और इस जंग बंदी की ज़रूरत है। लेकिन आज पूरे पाकिस्तान के लिए ये बहुत ही हैरानी की और शॉकिंग न्यूज़ आई कि पाकिस्तान में ना किसी कैबिनेट के अंदर इसकी अप्रूवल का जिक्र हुआ, ना किसी प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट में। हालांकि कल ही पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने कौम से खिताब भी किया। कल ही सऊदी अरब के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान भी आए थे। उसके बाद भी किसी किस्म की स्टेटमेंट जारी नहीं हुई। मिलिट्री और डीजी आईएसपीआर की तरफ से भी नहीं बताया गया, एयरफोर्स की तरफ से भी नहीं बताया गया कि अब पाकिस्तानी एयरफोर्स और पाकिस्तानी फ़ौज जो है वो ऑफिशियली फॉर्मली जो है वो सऊदी अरब के अंदर तैनात कर दी गई है। अब अगर आप सीक्वेंस देखें तो एक तरफ कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, उसके बाद मीडिया के ऊपर पूरा माहौल और फिर अचानक से मुज़ाकरात का ऐलान। दूसरी तरफ ईरान और ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान पहुंचता है और एन उस दिन, आगे पीछे नहीं बल्कि एन उस वक्त ये खबर हिट करती है मार्केट को जब ये दोनों टीमें एक दूसरे के सामने मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद में बैठ जाती हैं।
तो सऊदी अरब से ऑफिशियली ये खबर जो है वो रिलीज़ की जाती है कि पाकिस्तानी फ़ौजें, पाकिस्तानी फ़ाइटर जेट्स, पाकिस्तानी सब कुछ जो है वो सऊदी अरब में पहुंच गया है। अब सऊदी अरब में पाकिस्तान की फ़ौज तैनात करनी है या नहीं, ये तो चले एक बहुत ही लंबी बहस है, करनी चाहिए या नहीं, वो तो मुल्की मफाद में या रीजनल मफाद में जो भी फैसला पाकिस्तान की उस वक्त की क़यादत लेती है, आप ये लार्जली यही समझते हैं कि वो पाकिस्तान के मफाद में होता है। लेकिन यहाँ पर ना तो कैबिनेट ने कोई अप्रूवल दी, ना पार्लियामेंट में कोई चीज़ आई। यहाँ पर तो फ़र्द वाहिद ने अपने मफादात के हिसाब से पाकिस्तान के मफादात का तयन कर लिया। अब फौज वहां पर तैनात हो गई। हम ये भी नहीं कहते कि सऊदी अरब ज़ाहिर है हमारा ब्रदरली कंट्री है, हम ये तो नहीं कहते कि उनका दिफा नहीं होना चाहिए, लेकिन इस वक्त सूरत हाल बहुत ही मखदूश और ख़तरनाक है, क्योंकि एक तरफ ईरान के साथ कॉन्फ्लिक्ट है और ये क्या मैसेज है कि एन टेबल पर जब मुज़ाकरात शुरू हुए हैं तो हमने एक ऐसे मुल्क जहां पर इस वक्त ईरान का कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है वहां पर यह कहा है कि हमारा मुआहदा है, उसके मुताबिक हमने वहां पर फौज तैनात करनी है। अच्छा चलें, कर भी दी, तो इसको पाकिस्तानी कौम को, क्या पाकिस्तान के DGISPR ने कॉन्फिडेंस में नहीं लेना था? पाकिस्तान की अपनी हुकूमत में ने नहीं लेना था? पाकिस्तानियों को ये खबर जाके रॉयटर्स और दूसरे ज़रियों से मिल रही है कि पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो तैनात कर दी गई है सऊदी अरब के अंदर। कल ही हमारे कुछ दोस्त हमें मटेरियल भेज रहे थे कि पाकिस्तान के C-130 जो हैं वो उड़ रहे हैं सऊदी अरब के ऊपर। हमने सोचा शायद इस कॉन्फ्लिक्ट में, क्योंकि जहाज़ वगैरह पाकिस्तान आने हैं, उनको टेक केयर करने के लिए सब कुछ हो रहा होगा, लेकिन उस वक्त ये नहीं पता था कि पाकिस्तान ऑफिशियली अपनी फ़ौज जो है वो सऊदी अरब में तैनात कर रहा है, और वो भी बगैर किसी पाकिस्तान के अंदर डिबेट, डिस्कशन, अप्रूवल। फ़र्द वाहिद ने, जैसा कि वो बादशाह हैं मुल्क के, खुद से फैसले कर दिए, मतलब कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट के फैसले खुद से करके वहाँ पर फ़ौज तैनात कर दी। अच्छा, अगर करनी थी तो इसका ऐलान को 5-10 दिन पहले कर लेते या 5-10 दिन बाद कर लेते। एन उस दिन जिस दिन ईरान अमेरिका के सामने मुज़ाकरात के लिए बैठता है, तो पूरी दुनिया के अंदर सऊदी अरब से ये खबर रिलीज़ होती है, पाकिस्तान से भी नहीं होती, और ये खबर हिट करती है। अब मैं आप पे छोड़ता हूँ ये सब कुछ क्या है। मेरे लिए तो ये बहुत ही हैरान कुन बात है, ये मेजर डेवलपमेंट है, और इसमें थोड़ी सी पाकिस्तान के लिए, थोड़ी तो नहीं है तो ज़्यादा है, हजीमत की बात भी है कि तकरीबन पैसे में तोले गए हम। एक किस्म का ऐसे ही है जैसे गार्ड्स खरीदे गए हों पैसे देके। मीन एक तरफ जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं होकर गए हैं, आज की एक्सप्रेस ट्रिब्यून की स्टोरी है शहबाज राणा साहब की, कि $5 अरब तक शायद सऊदी अरब जो है उसने हमें प्रॉमिस किए हैं कि जो आने वाले दिनों में आपने कर्जे वापस करने हैं, $5 अरब हम अपने आपके पास रखवा देंगे। जाहिर है जिस तरीके से हमें वो पैसा अभी UAE को वापस करना है। मैं ये नहीं कह रहा कि हमें ज़रूरत नहीं, चलें आपको ज़रूरत है आपने ले लिए, लेकिन ये किस तरीके की ट्रांजैक्शन है कि एक दिन ये खबर आती है, एक दिन क्या, आज ही सुबह ये खबर आती है कि हमें $5 अरब वो रखवाएंगे, और शाम को ये खबर आती है कि हमने फ़ौज भेज दी है। थोड़ा सा कोई लिहाज अपनी मुल्की वकार का, कोई थोड़ी सी चीज़ों का, शायद मे भी मैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव सोच रहा हूँ मैं, क्योंकि एक बायस है मेरी, पॉलिटिकल व्यू पॉइंट है मेरा इनसे मुख्तलिफ, मुझे ये बुरे लगते होंगे ज़ाती हैसियत में, इसलिए शायद ये सब कुछ कह रहा हूँ। तो आप मेरी रहनुमाई करें। मुझे तो ये गद्दार भी कहते हैं, बागी भी कहते हैं, तो हो सकता है मैं गलत सोच रहा हूँ, लेकिन आप मेरी रहनुमाई कीजिए कि क्या दुनिया का कोई सॉवरन मुल्क अपनी फ़ौज किसी और मुल्क के अंदर जब डिप्लॉय करता है, वहाँ पर भेजता है, जिसकी एक्टिव जंग लगी हुई हो किसी और हमसाया मुल्क के साथ, तो क्या अपनी कौम को एतमाद में नहीं लिया जाता? या हमारी कौम इसी चीज़ में खुश है कि 2 चौधरी हमारे यहाँ आकर, या 2 ऐसे लोग जिनकी लड़ाई के अंदर हम कुछ नहीं कर सकते, मीन उनको हम रोक नहीं सकते, दोनों के ऊपर हमारा कोई प्रेशर नहीं है, और उनको सिर्फ हमने उनको अपना वेन्यू दिया हुआ है, वो हमारी जगह इस्तेमाल कर रहे हैं और यहाँ पर मुज़ाकरात हो रहे हैं, और बाकी जो गरीब की जोरू सबकी भाभी, मतलब कि जो हमें कोई कह रहा है फ़ौज डिप्लॉय कर दो, हम वो कह रहे हैं, कोई कह रहा है स्टेटमेंट दे दो, हम वो दे रहे हैं, और हमारे इख्तियार में कुछ भी नहीं है। तो ये बहुत ही मेजर डेवलपमेंट है मेरे ख्याल में, पहली खबर जो आपके सामने रखनी थी। अगली ले लीजिए, इस खबर के बाद जो अगली खबर है वो ये है कि JD वैंस जो है, पहले थोड़ा सा आपको पहले तो बता दें कि इस वक्त क्या हो रहा है। इस वक्त ये मुज़ाकरात हो रहे हैं इस्लामाबाद में, ये या तो सरीना होटल में हो रहे होंगे मोस्ट प्रोबेबली, और या फिर किसी और हुकूमती बिल्डिंग में, क्योंकि अभी तक वाज़े तौर पर नहीं पता कि ये मुज़ाकरात एग्जैक्टली कहाँ हो रहे हैं, और मुनासिब है ना भी बताएं, सिक्योरिटी वजूहात हैं, एवरीबॉडी अंडरस्टैंड्स। लेकिन ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, ये अब से इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन 7:30 बज रहे हैं शाम के, तो तकरीबन 6:30 बजे ये खबर आई कि मुज़ाकरात जो हैं वो 1-on-1 मुज़ाकरात आखिरकार शुरू हो गए। इससे पहले जो ईरान का मीडिया है उन्होंने ये रिपोर्ट किया था, ईरानी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि 4 उन्होंने अपनी जो डिमांड्स हैं वो रखी हैं। एक तो स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर हमारा फुल कंट्रोल होगा, फिर ईरान जो है वो पैसा उसको मिलेगा जो उसकी तबाही की है जंग में, उसको मुआवजा मिलेगा उसका, फिर जो फ्रोज़न एसेट्स हैं ईरान के वो रिलीज़ किए जाएंगे,
और फिर जो स्टेबल सीज फायर होगी इंक्लूडिंग लेबनान, मतलब कि एक मुकम्मल जंगबंदी होगी और सब इलाकों में होगी। ये 4 डिमांड्स के साथ उन्होंने शुरू की। अभी ये डिस्कशन या अभी ये खबर आई ही थी कि मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, तो साथ ही क्लैश रिपोर्ट और दूसरे मीडिया ने रिपोर्ट किया कि जो अमरीकी डिस्ट्रॉयर्स हैं वो उतार दिए गए हैं स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ में और मूव करना शुरू हो गए हैं वो फुजेरा से स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ की तरफ। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप साहब का एक लंबा चौड़ा ट्वीट आया। प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि जो माइंस फेंकी हुई थी ईरान ने स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ में, अब हमने उनको क्लीन करना शुरू कर दिया है ताकि हम अपना रास्ता साफ कर सकें सारा, और दूसरे मुल्कों के लिए भी सारा रास्ता साफ होकर वहाँ से जहाज़, जो टैंकर्स हैं, बहरी जहाज़ हैं, वो गुजर सकें। साथ ही क्लैश रिपोर्ट ने ये रिपोर्ट किया कि ईरान को जब ये पता चला, जाहिर है ईरान की गवर्नमेंट ने अपने नेगोशिएटर्स जो हैं अपने वफ्द को यहाँ बताया, तो उन्होंने ये कहा कि 30 मिनट का वक्त है, अगर अमेरिका के जो डिस्ट्रॉयर्स हैं वो पीछे ना हटे, इस तरफ को आते रहे ईरान की तरफ, तो फिर ईरानी जो नेवल जो भी रिसोर्सेज हैं वो उनको वापस हिट करेंगे, उनके ऊपर मिसाइलों से हमले करेंगे। अब खबर क्लैश रिपोर्ट वगैरह ये दे रहा है कि अमेरिका के वो जो डिस्ट्रॉयर्स हैं वो वापस पलट गए हैं या कम अज़ कम रुक गए हैं, मज़ीद ईरान की तरफ वो जो है वो पेशकदमी नहीं कर रहे। ये एक और ड्रामाई किस्म का काम हुआ जैसे ही मुज़ाकरात शुरू हुए। तो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे हैं, रेड लाइन्स दोनों पार्टीज़ ने एक दूसरे को बता दी हैं। अब देखना ये होगा कि इन रेड लाइन्स के ऊपर क्या कुछ किया जाता है। जेडी वैंस आज सुबह, अब ज़रा थोड़ा सा पीछे से बता दें, करंट सिचुएशन तो बता दी। आज सुबह जब वो पहुँचे, पहले उनसे स्टीव विटकॉफ और पहुँचे जैरेड कुशनर जो सदर ट्रंप के दामाद हैं, वो दोनों, उनका जहाज़ पहले पहुंचा। दोनों जो हैं वो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज से थोड़ा सा बचा कर आए। पेरिस से उड़े दोनों जहाज़ जो हैं, पेरिस में इन्होंने वक्फा किया अमेरिका से पेरिस, और फिर पेरिस से उड़कर ये जहाज़ जो हैं वो पाकिस्तान पहुँचे। जो जेडी वैंस का जहाज़ था उसने ज़्यादा कॉशन किया, अपने आप को ज़्यादा कॉशनरी किस्म का राउट लिया और ज़्यादा ऊपर से दूर से आए वो ये ईरान और सारे मामलात को। दूसरों ने भी लिया लेकिन उतना ज़्यादा उन्होंने कॉशनरी किस्म का राउट नहीं लिया, थोड़ा कम था वो। और दोनों ने डिफरेंट अप्रोचेस से आगे ये जो नूर खान एयरबेस है उसके ऊपर ये उतरे। अब उसके बाद उनका इस्तकबाल किया गया। पहले तो आपको याद है कि कल यूनिफॉर्म के अंदर हमारे फील्ड मार्शल साहब पहुंचे थे, कल क्या आज सुबह ही, ईरानी वफ्द को रिसीव करने के लिए। लेकिन जब अमरीकी वफ्द को रिसीव करने के लिए गए तो उन्होंने सूट पहना हुआ था, वर्दी नहीं पहनी हुई थी। इसके डिफरेंट लोग डिफरेंट तज्जिए निकाल रहे हैं। मेरे ख्याल में तज्जिया यही है कि जाहिर है अमेरिका के अंदर अगर आप यूनिफॉर्म में हैं और जो उनके वाइस प्रेसिडेंट हैं वो आपको फिर एक ख़ास हद तक ही अहमियत देंगे। अमेरिका क्योंकि एक जमहूरी मुल्क है, वहाँ पर जर्नैल जो हैं उनका एहतराम है, लेकिन वो बॉस नहीं है, वो सबॉर्डिनेट है। उनको उसी तरीके से जो इलेक्टेड वहाँ पर प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट या कैबिनेट मेंबर्स हैं उनका एक माहौल बिल्कुल फ़र्क है। तो क्योंकि हमारे जर्नैलों को बहुत अच्छी तरह से पता है कि कहाँ पर किस तरह से इज्जत मिलनी है, या कम मिलनी है या ज़्यादा मिलनी है, तो उन्होंने इसलिए अपना गेटअप चेंज किया और वो सूट पहन कर गए। और मेरा नहीं ख्याल को ख़ास इसके अंदर मैसेजिंग थी या वजह थी, सिर्फ और सिर्फ कि उन्हें सलूट ना ठोकने पड़े और उन्हें ज़रा वो अब अपने आप को हेड ऑफ स्टेट भी तो समझते हैं ना, अर्दली के साथ खड़े हुए, तो अब वो बुरे लगते हैं जब वो यूनिफॉर्म पहन के सलूट ठोकते हैं। तो मेरा ख्याल इस चीज़ से बचने के लिए उन्होंने यूनिफॉर्म नहीं पहनी, और कोई वजह नहीं हो सकती। बहरहाल उनको रिसीव किया गया। वहाँ उन्होंने DGISI की भी मुलाकात करवाई, जनरल आसिम मलिक साहब की भी। वहाँ पर अर्दली तो नहीं थे, वहाँ पर गए अपने इसाक डार साहब गए और वहाँ से उनको लाया गया। अब आपको एक एक्सक्लूसिव खबर देते हैं कि अमूमी तौर पर जब इतनी सीनियर पर्सनैलिटी आते हैं तो वो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को कॉल ऑन करते हैं। हमारी इन्फॉर्मेशन ये है जो आपने मीडिया पर शायद अभी तक कहीं और ना सुनी हो, तो ये एक्सक्लूसिव खबर आपको देते हैं कि जेडी वैंस शहबाज शरीफ को मिलने नहीं गए, शहबाज शरीफ जेडी वैंस को मिलने गए। अमरीकी सिक्योरिटी ने प्राइम मिनिस्टर हाउस को भी आज सिक्योरिटी के लिए क्लियर नहीं किया, आइंदा कर दें तो पता नहीं। इसलिए शहबाज शरीफ को बताया कि अगर आपने मिलना है तो आपको उनके पास जाना पड़ेगा। तो फिर शहबाज शरीफ साहब को चल के जेडी वैंस साहब के पास जाना पड़ा और उनसे मुलाकात करनी पड़ी। मीन लगता तो आपको ऐसे ही है जैसे शहबाज शरीफ जो है वो उनको रिसीव कर रहे हैं, लेकिन वो जहाँ गए वहाँ पर भी पहले जाके शहबाज शरीफ पहुँच गए, और वो वहाँ पर जहाँ पर जेडी वैंस थे वहाँ पर शहबाज शरीफ पहले चले गए, गालिबन सरीना है, और वहाँ पर जाकर शहबाज शरीफ पहले खड़े हो गए। फिर उसके बाद जेडी वैंस आए, उनसे मुलाकात हुई। क्योंकि वहाँ पर कायदे आज़म की कोई पोर्ट्रेट, कोई तस्वीर नहीं थी, ऑफिशियल जगह थी नहीं वो, तो फिर जल्दबाजी में एक छोटी तस्वीर कायदे आज़म की जो है वो लाकर दरमियान में रखी गई। चले फिर भी आपकी मेहरबानी, ये अच्छा काम आपने किया कि तस्वीर आपने रख ली। बहरहाल ये मुलाकातें भी हो गई, उनको वहाँ से रिसीव भी कर लिया, सारी बातें हमने आपको बता दी। दूसरी तरफ बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई है, दूसरी तरफ इंटरेस्टिंग बात ये हुई है कि जो सदर जरदारी हैं
वो इस अहम मौके पर उनको क्योंकि मुकम्मल तौर पर ये कन्वे कर दिया गया था कि आप इसका हिस्सा नहीं हैं, तो वो टंडो अला यार चले गए। जी हाँ, इस वक्त सदर जरदारी साहब की वीडियो आपको दिखा रहे हैं, वो टंडो अला यार फिर रहे हैं, वहाँ पर फातह खानी कर रहे हैं, लेकिन प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ जो हैं वो आप गिन लें तो उन्होंने अपने आप को बहुत दूर ले गए हैं, क्योंकि यहाँ पर बैठ के जब उनको बिल्कुल ही जो एक मुहावरा है, मतलब उनको लिफ्ट ही ना करवाई जाती, तो वो फिर उनके लिए ज़ाहिर है एम्बैरसिंग सिचुएशन हो जाती। बिलावल साहब को उन्होंने पास ही रखा हुआ है कि हो सकता है बुला लें, हो सकता है किसी मीटिंग के अंदर या एम्बेसी बुला ले, कोई मुलाकात हो जाए, लेकिन फ़िलहाल तक आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो जानबूझकर चले गए। एक और बड़ी ही इंटरेस्टिंग सिचुएशन है जो हमने आपके सामने रखनी है, और वो सिचुएशन ये है कि मेरी बहुत ही मोहतरम बाजी मरियम नवाज़ ऐसी अहम सिचुएशन के अंदर, जहां पाकिस्तान की जो इस वक्त तमाम ये एक्टिविटी है वो इंटरनेशनल मीडिया में जा रहा है, तो मैंने कल ही आपको जारी है, तो मैंने कल ही आपको कहा था कि मुमकिन नहीं है कि बाजी अपनी एंट्री ना डालें। अब हमारे पास कुछ वीडियोस हैं जो आपको हम स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। कल ये बाजी का जहाज़ जो है, ये कल मतलब कि इन मेहमानों के आने से पहले ये इस्लामाबाद पहुंचा। अमूमी तौर पर यह नूर खान एयरबेस पर आकर उतरता है। इस दफ़ा इसको नूर खान एयरबेस पर उतरने की इजाज़त नहीं दी गई और इसको भेजा गया इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये जहाज़ वहाँ बहुत देर स्टार्ट खड़ा रहा इस इंतज़ार में कि इसे नूर खान एयरबेस पर उतरने दिया जाएगा, लेकिन फिर नहीं उतरने दिया गया, तो इस जहाज़ को फिर वहीं पर बंद कर दिया गया। इसका इंजन भी ऑफ कर दिया गया इसे वहीं, और इसका ट्रैकर भी बंद कर दिया गया ताकि ये ट्रैक ना हो, हमारी टीम या दूसरे लोग इसे ट्रैक ना कर सके, और ये जहाज़ वहाँ पर बंद रहा। हमारे जो ज़राए हैं वो यही कह रहे हैं कि मरियम साहबा को ये उम्मीद थी या उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी मुलाकात जो है इस डेलीगेशन से हो। आपको पता है कि दो लोग हैं जो इस वक्त वज़ीर आज़म अगला बनने की दौड़ में हैं, एक मरियम नवाज़ और दूसरी तरफ से बिलावल जरदारी। तो दोनों चाहते हैं कि उनकी जो ऐसी इंटरनेशनल डिग्नेटरीज आएँ उनके साथ मुलाकात ज़रूर हो। हमारे ज़राए ये क्लेम कर सकते हैं, और ये बिल्कुल अथेंटिक खबर नहीं है, जब मेरे पास हतमी होती है तो मैं आपको बताता हूँ, इसको आप गपशप समझिए, क्योंकि जिन ज़राए ने मुझे ये बताया वो अमूमी वो वाले ज़राए नहीं है जहाँ से मुझे अथेंटिक खबर मरियम साहबा के बारे में आती है। हमारे ज़राए ये क्लेम कर रहे हैं, जिसको आप गपशप समझ सकते हैं, कि मरियम साहबा ने ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मैंने मिलना है, और जब ख्वाहिश ज़ाहिर की तो आगे से कोई जवाब नहीं आया, तो वो एहतियाती तौर पर इस्लामाबाद तशरीफ़ ले आईं कि उनकी मुलाकात हो जाएगी। लेकिन उनको मैंने जैसे कहा कि नूर खान पर एंट्री नहीं दी गई, उन्होंने फिर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर जाकर अपना जहाज़ खड़ा रखा। जब उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई, डेलीगेशन आ गया, पहुंच गया, तो फिर सुबह के वक्त अब ये क्लियर नहीं हो रहा कि ये सब कुछ क्या है, क्योंकि मैं दोबारा कहा कि मेरे पास मुसद्दका खबर इस बारे में नहीं है, लेकिन ये मुसद्दका है कि उनका जहाज़ उड़ा और वो कराची की तरफ गया, लेकिन कराची में भी वो उतरा नहीं, फिर वहाँ से वापस हो गया, और वापस होकर वो लाहौर जाकर उतर गया, और अभी अभी से थोड़ी देर पहले उसने लाहौर में लैंड किया। अब ये मेरी समझ से बाहर है, एक ऐसा जहाज़ जो 1 घंटे में 2100 लीटर पेट्रोल खाता है, जेट फ्यूल खाता है, उसके ऊपर इतना फ्यूल ज़ाया करना कि खामखा उसको कराची ले जाना, फिर हवा में ही मोड़ के ले आना, फिर लाहौर लैंड कर देना, इतना लंबा चक्कर। बाजी नाराज़ थी, मतलब होता है ना कि दफ़ा कोई ज़िद बच्चे की पूरी ना की हो तो वो नाराज़ हो जाता है। बाजी नाराज़ थी, ये क्या हुआ है, ये हमारी समझ से बाहर है। इस्लामाबाद उनका जाना समझ आता है, कोई मजाक अपनी जगह होता है, लेकिन हर शख्स जो पॉलिटिकल करियर में आगे जाना चाहता है, वो जैसे भी है, भले वो आजकल फॉर्म 47 की है, लेकिन वो अपना पॉलिटिकल करियर तो देखना चाहती हैं, तो ये समझ आती है कि शी वांटेड टू मीट डेलीगेशन के ज़रा इंटरनेशनल एक्सपोजर हो जाए। और अगर दूसरी पार्टियों ने उन्हें लिफ्ट नहीं करवाई और उनका जहाज़ PAF एयरबेस पर, नूर खान एयरबेस पर नहीं उतरने दिया गया, और वो जाकर उस तरफ उतरा और वो नाराज़ हो गई, और अगर वो इस्लामाबाद में रुकी हैं या नहीं रुकी, वो सब तो अभी मैंने कहा ना कि 100% ऑथेंटिक इस दफ़ा मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन जहाज़ उनका ये हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन सुबह फिर वो कराची उड़ जाए जहाज़। अब उस जहाज़ के अंदर ये थीं या नहीं थीं, क्यों कराची की तरफ गईं, क्यों कराची से मुड़ के जहाज़ लाहौर के अंदर लैंड किया, ये अभी मुअम्मा है हमारे लिए, आपके लिए भी होगा। इस पर आप भी ज़रूर सोचिए कि ये सब कुछ क्या हुआ है। उसके बाद अगली खबर जो आपको देनी है वो ये है कि वली नसर, प्रोफेसर वली नसर, उन्होंने बातचीत की इंटरनेशनल मीडिया, स्पेशली न्यूयॉर्क टाइम्स के साथ, और उनका ख्याल ये है कि ईरान जितने बड़े 14 तो उनके मेन लोग हैं, और उसके बाद उन्होंने जो आपको पता सिक्योरिटी का स्टाफ होता है, ब्यूरोक्रेसी होती है, बाकी तमाम लोग, उनके मीडिया के लोग, उनके प्रोफेसर्स, तो कोई 70-80 लोगों के साथ टोटल ईरानी जो डेलीगेशन है वो शायद 100 के करीब हों, वो पाकिस्तान पहुंचा है। मेन डेलीगेशन के लोग तो 14 ही हैं, तो वो हमने आपके 14 में भी 10-11 ही हैं, क्योंकि बाकी तो यहाँ से एम्बेसी का स्टाफ भी है जो पाकिस्तान के अंदर पहले से हैं, वो हमने लिस्ट आपके सामने पहले भी रखी थी, अभी भी रख देते हैं। तो वली नसर कहते हैं कि इतना बड़ा जो डेलीगेशन है वो आप इनिशियल जो प्रिलिमिनरी किस्म की डिस्कशन होती है उसके लिए नहीं लेके आते।
ये तो क्लोजिंग सेरेमनी टाइप होती है, जब बिल्कुल हतमी चीज़ें डिस्कस करनी हो। इसका मतलब ये है प्रोफेसर वली नसर के मुताबिक कि ईरान के मामलात अमेरिका के साथ काफ़ी हद तक तय हो गए हैं और अब बस इसको क्लोजिंग दी जा रही है। आपको पता है कि मैं भी आपके सामने बार बार, मेरे पास ये खबर नहीं है, मैं गलत भी हो सकता हूं, लेकिन तज्जिया अपनी अकल के मुताबिक आपके सामने रखता हूं कि जितना बुरी तरह से सदर ट्रंप इसमें फंसे हुए हैं, ये जो मुज़ाकरात हैं ये तोड़ चढ़ जाएंगे। इसमें से ईरान और अमेरिका जो है वो जंग बंदी परमानेंट करने पर राज़ी हो जाएंगे। शायद उसमें एक आध थोड़ा लंबा हो काम, लेकिन हतमी तौर पर ये जंग की तरफ शायद वापस ना जाए। प्रोफेसर वली नसर भी अब यही कह रहे हैं। एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग, ये ताहा साहब हैं, ये बहुत ही क्लोज समझे जाते हैं यूएई की गवर्नमेंट के, और एक्सपर्ट भी हैं, एनालिस्ट भी हैं, और यूएई की गवर्नमेंट के बहुत क्लोज हैं। इनकी आज की स्टेटमेंट है, ये कहते हैं कि रीजन में तब तक अमन नहीं हो सकता और इस्लामाबाद में होने वाले मुज़ाकरात तब तक कामयाब नहीं हो सकते जब तक टेबल पर यूएई नहीं बैठा। ये कहते हैं कि आबनाए हरमज़ जो है उसमें यूएई का भी हक है, यूएई भी उसमें एक मुतासरा फरीक है, और आबनाए हरमज़ पर ना तो टोल लगने देंगे और ना उसको ईरानी तहवील में जाने देगा यूएई। तो इसलिए जब तक टेबल पर यूएई नहीं बैठा, यूएई की भी उसके अंदर कॉन्सेंट नहीं है, जो बातचीत जो डील हो रही है, तो ये पीस डील जो है वो तोड़ नहीं चढ़ेगी, ये मुज़ाकरात तोड़ नहीं चढ़ेंगे। कोई अमन या कोई हतमी मुज़ाकरात यूएई की शमूलियत के बगैर नहीं हो सकते। ये एक मेजर डेवलपमेंट है, मेजर आप ये कहिए कि एक एस्केलेशन है। उस तरफ से देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। अब इसके साथ ही बीबीसी ने रिपोर्ट किया, फिर रॉयटर्स ने रिपोर्ट किया। दोनों बड़े, रॉयटर्स बड़ी न्यूज़ एजेंसी है और बीबीसी बड़ा एक न्यूज़ आउटलेट है, दोनों ने ये रिपोर्ट किया कि अमेरिका ने ईरान के मुंजमद असासे जो है वो बहाल करने पर आमादगी जाहिर कर दी है। कतर में और दूसरी जगहों पर अरबों डॉलर उनके मुंजमद है, ये रॉयटर्स ने भी कहा। और दोनों ने दावा किया कि एक आला ईरानी सोर्स के साथ उनकी बात हुई है, वेल प्लेस, जिन्होंने ये कंफर्म किया। लेकिन उसके बाद अल जजीरा ने रिपोर्ट किया और रॉयटर्स ने भी फिर रिकन्फर्म किया कि वाइट हाउस से उनको ये बताया गया है कि नहीं, अभी तक कोई ऐसी डील अमेरिका ने उनके साथ नहीं की, या उनको ये नहीं कहा कि आपके असासे जो है वो हम गैर मुंजमद कर देंगे, या उनको, ये मुझे नहीं पता मुंजमद तो होता है, इसका दूसरा लफ्ज़ क्या होगा, गैर मुंजमद ही होगा, या फ्री करना, रिलीज़ करना, वो कर देंगे, उन पर पाबंदी ख़त्म कर देंगे। तो ये सूरत हाल है। अब अगली खबर जो है आपके सामने वो रॉयटर्स की है। रॉयटर्स मोतबर न्यूज़ एजेंसी है, इसलिए उसकी खबर आपके सामने रखते हैं। खबर बड़ी अजीब सी है। खबर ये है कि 28 फरवरी को जब हमला हुआ था, जिसमें ईरान के सुप्रीम लीडर जो उस वक्त के अली खामेनाई शहीद हो गए थे, उनके जो बेटे हैं मुश्तबा खामेनाई, जिनको सुप्रीम लीडर बनाया गया है, अब रॉयटर्स ये क्लेम कर रहा है, वो कह रहे हैं कि कम से कम 3 ऐसे बहुत ही मोतबर सोर्स जो मुश्तबा खामेनाई साहब के करीब काम करते हैं, वो ये क्लेम कर रहे हैं कि मुश्तबा खामेनाई साहब शदीद अलील हैं, मतलब कि उनको चोटें आई हुई हैं, उनकी या एक टांग या दोनों टांगें ज़ख्मी हैं और उनका मुंह बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है, चेहरा। लेकिन वो ये कहते हैं कि वैसे वो बिल्कुल शार्प है, हशाश बशाश हैं, मतलब उनका जो वो एक्टिव हैं और वो फैसला साजी कर रहे हैं, मतलब उनकी सोच समझने की सलाहियत बिल्कुल ठीक है। सिर्फ उनके मुंह के ऊपर बहुत चोटें आई हैं और उनकी टांगों के ऊपर बहुत चोटें आई हैं। ये रॉयटर्स ये क्लेम कर रहा है। अब पता नहीं ये खबर कितनी दुरुस्त है, आने वाले दिनों में पता लगेगा। ईरान बार बार कहता है कि ऐसी बात कोई नहीं है, वो बिल्कुल सेहतमंद है, उनको ऐसी कोई चोटें नहीं लगी, कोई अगर छोटी मोटी चोटें लगी भी तो वो ठीक हो जाएंगी। जो ईरानी फॉरेन मिनिस्टर इराकची हैं, उन्होंने जर्मन फॉरेन मिनिस्टर के साथ बात करते हुए ये कहा कि हम मुज़ाकरात में जा तो रहे हैं, लेकिन हमें मुकम्मल कॉन्फिडेंस नहीं है। हमें पता है कि अमेरिका में बिट्रे कर सकता है, पहले भी हमारे साथ बिट्रेल हुआ है, अमेरिका ने कई दफ़ा किया है हमारे साथ। तो हमें जो मिसट्रस्ट है, एक दूसरे के ऊपर डिस्ट्रस्ट है, और इस डिस्ट्रस्ट के अंदर हम जा रहे हैं इन मुज़ाकरात के अंदर। उसके साथ साथ जो मोहम्मद बाकिर कालीबाफ हैं, जो स्पीकर हैं, उन्होंने भी बीबीसी को ये बताया कि हम जा तो रहे हैं, लेकिन हमारी नीयत नेक है, लेकिन हमें अमेरिका पर एतमाद नहीं है कि वो वाकई हमारे साथ दिल से मुज़ाकरात करना चाहते हैं या नहीं। बीबीसी ने एक और फीचर भी रन किया और उन्होंने कहा कि 1979 के बाद ये पहला मौका होगा, अगर जेडी वैंस और कालीबाफ साहब जो हैं उनकी कोई तस्वीर इकट्ठे आई, तो इतनी सीनियर लेवल की जो अमेरिकी क़यादत और ईरानी क़यादत का आपस में मिलना या उसकी तस्वीर आना, ये पहला मौका होगा 1979 से लेके अब तक। इसमें वो ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है, ये बीबीसी का ख्याल है कि हो सकता है तस्वीर आए ही ना,
और अगर आई तो हो सकता है कि चेहरों पर स्माइल ना हो, या जाहिर है वो अंदाजे लगा रहे हैं, लेकिन वो असल बात ये बताना चाह रहे हैं कि ये एक मेजर डेवलपमेंट होगी अगर इन दोनों की तस्वीर जो है वो शाया की गई, और अगर शाया की गई, तस्वीर बनवाई गई, तो फिर इसका मतलब है कि दोनों मुल्क जो हैं वो अपने मामलात वाकई ख़त्म करना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं। ये बीबीसी का ख्याल है। उसके बाद जो जंग न्यूज़ है, उन्होंने एक खबर ये दी है कि जब इस्लामाबाद में ईरानी वफ्द ने आना था तो एक पाकिस्तान से जहाज़ भेजा गया जो उनके साथ उड़ा। वो पाकिस्तानी जहाज़ में तो नहीं बैठे, लेकिन वो पाकिस्तानी जहाज़ A320 मीन A300 जहाज़ जो था वो साथ साथ उड़ा, और पाकिस्तानी जहाज़ जो था उसका ट्रैकर ऑन था, और जो ट्रांसपॉन्डर होता है वो ऑन था, जहाँ से आप लोकेशन उसकी देख सकते हैं, उसको उसकी उसकी जो भी फ्लाइंग लोकेशन है वो आप मॉनिटर कर सकते हैं। और ईरानी जहाज़ों के ट्रांसपॉन्डर बंद रहे और उनको नूर खान एयरबेस तक छोड़कर तो फिर पाकिस्तानी जहाज़ जाकर जो था वो उतर गया इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर। अब ये कितनी बात दुरुस्त है ये हमारे इल्म में नहीं, ये रोज़नामा जंग जो है ये रिपोर्ट कर रहा है। उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया ने एक अजीब आज बात बताई है। एक अमरीकी नशरियाती इदारे के एक सहाफ़ी ने बीबीसी को बताया कि वो इस्लामाबाद में जिस होटल में ठहरे हुए हैं, उन्होंने उनसे कहा कि क्योंकि हमें काफ़ी दूर वो होटल है, वो कहते हैं वेन्यू से, तो हमने कहा कि हम ऊपर से पूरा इस्लामाबाद दिखाना चाहते हैं, तो अपनी छत से हमें कवरेज कर लेने दीजिए। वहीं पर वो ठहरे हुए भी हैं, तो उन्होंने उनसे $25,000 जो है वो मांगा उस कवरेज करने का, जिस वजह से अमरीकी उस नशरियाती इदारे ने कहा